हेलो गाइस, भैया तैयार हो रहे हैं और भैया खुद से तैयार नहीं हो पाते। मोक्ष रूठ गया है। मोक्ष क्यों रूठे हो आप? ये बोल रहा है कि मैं वीडियो मुझे बनानी है पर मुझे बनाने नहीं आती अच्छे से, तो अब ये रूठ गया है। पहले खुद ही बना रहा था, अब खुद ही रूठ गया। हेलो गाइस लुक एट तो गाइस हमारी मम्मा आ चुके हैं हमारे लिए खाना लेके। बस मम्मा अभी क्या पिला रहे हो उसको? इसको खांसी हो रही है ना, थोड़ा सा ये बना के दिया इसको अर्क। अच्छा स्कूल में गाड़ी में खांसी कम होगी इससे। अच्छा हाँ अच्छा होता है। तेरे के लिए भी बनाया थोड़ा सा। अच्छा ठीक है। पी लेना तू भी।